क्या हाल है पब्लिक। सो मैं आप सभी का फ्रेंड यानी बर्लिनो 7। आज हमारी इस फ्रेम में है MT-15 है, के अंदर लगा पड़ा है बहुत सारे सामान, फुल सिस्टम, एग्जॉस्ट और काफ़ी अच्छी रैप हो रखी। राइड करेंगे और इसकी पावर ना कुछ परसेंट और बढ़ गई है एग्जॉस्ट लगने के बाद। मोटी राइड करके आपको बताएंगे और ये ब्लॉग इसी चीज़ पे होगा। वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मुझे मेहनत लगती है, एफर्ट लगता है। आप बस इतना कर दो, बस लाइक कर दो एंड सब्सक्राइब करें। कैमरा लगा लेते हैं। MT-15 जिसका प्यार से नाम रख रखा है नेस्पीडो माई लाइफ, दिल दिल धक धक करता है। और यहाँ पर उनकी आईडी है, जाके सर्च कर सकते हो, सर्च कर लेना। और ये बाइक कुछ इस तरीके की है जिस पर भाई ऐसा कुछ रैप हो रखा वाइट वाइट, और यहाँ पर रैप है। यहाँ पर इसका जो सीट है ना, ये भी इस रैप के साथ से हिसाब में एकदम भाई मैच हो गया। कार्बन फाइबर 2D बट ये रैप है, ठीक है। ओरिजिनल पार्ट्स नहीं है, इट्स नॉट ओरिजिनल पार्ट। एंड यहाँ पर भी कुछ कार्बन फाइबर टच एंड स्विंग आर्म ऑल्सो, क्योंकि यहाँ पर अलग मेटेलिक स्विंग आर्म आता है, तो ये भी हो गया। और इसका हैंडल वेंडल आप देख सकते हो कितना ही ज़्यादा बढ़िया है। और इसके अंदर सबसे ज़्यादा भाई खूबसूरत चीज़ है एग्जॉस्ट, जो कि अभी इस सोसाइटी के अंदर मैं यहाँ पर लाइक चला के पूरा नहीं बता पाऊंगा। जब बाहर जाऊंगा तब इसकी आवाज़ पूरी सुना। भाई चेंज हो रखा है, रेम्बोइश हो रखा है, फुल सिस्टम है। वहाँ से देखो लगा हुआ आ रहा है। और यहाँ पे 80 मीटर कुछ इस तरीके से स्टार्ट हो जाती है। वो क्या मीटर की स्टार्टिंग है। यामा गाड़ी जो है ना बड़ी निम्बल है और ऊँची भी है, और हैंडल जो है ना लाइक ड्यूक जैसा ही है। स्टार्ट करते हैं इसको और चलते हुए बाहर और चलाते हैं और फील लेते हैं, एंजॉय करते हैं। और एक चीज़ कह रहा हूँ, आप अपने हेडफोन्स लगा लो, क्योंकि इस वाले व्लॉग में आपको हम MT चला के दिखाएंगे। आप एक्सपीरियंस करो कि कैसे क्या चल रही है। फील करना ये कि ये बाइक मैं ही चला रहा हूँ, ठीक है। आप ऐसा फील करना है। हेडफोन्स पहले लगा लो, मैं रेकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस आपको हेडफोन में ही मिल पाएगा। ओफो, आवाज़ बाहर जाके सुनाऊँगा। फ़िलहाल यहाँ से बाहर निकलते हैं। यहाँ से धीरे धीरे निकलना पड़ेगा, सोसाइटी है ना भाई। यहाँ पर आपको सुनाते हैं आवाज़ इस बाइक की। तो मैंने बाइक को न्यूट्रल कर दिया है और अब इसकी आवाज़ सुनाता हूँ मैं आपको। कोई है नहीं, सारा रोड खाली है। 1 2 3 मज़ा आने वाला है भाई ब्लॉग। इसका ब्रेक थोड़ा सा मुझे कमज़ोर लग रहा है मुझे, मतलब लाइक ढीले ढीले। वाह वाह, ओ भाई क्या लीन मार रही है, क्या लीन मार रही है भाई साहब। मजा आ गया भाई। ओके कैसे भाई फिर। भाई साहब क्या लाउड है भाई। चल रही है, फील करो भाई आप। होए अब आवाज आएगी ज्यादा। ओ घुरा रही है। होए ये बाइक घुरा रही है भाई। हाँ
के भाई मेरे कानों में दर्द होने लग गया भाई। ये ओवर लाउड है भाई, ये ओवर लाउड हो रहा है भाई साहब। ये जोर चलाते भाई, खींचते भाई। क्या चली भाई, एक तो ये मौसम और ये गाड़ी। हाँ क्या भाग रही है ये गाड़ी, गर्म हो चुकी है भाई। और ये घुर्रा रही है शेरों की तरह, ये दौड़ना चाह रही है। दौड़ी तो थी, अभी दौड़ाया था, अब फिर दौड़ेगी ये। थोड़ा शॉर्ट पैच मिला है दौड़ाने का। भाई लोगों का रिएक्शन आ रहा है भाई अपने पीछे। तो ये वाला व्लॉग मैं यहीं पर एंड करता हूं। तो मिलते हैं एक और वाले ऐसी वाले नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय पीपल्स एंड सभी को राइडर साइन ऑन स्टे ट्यून्ड ऑन द बर्लिनो, क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि आपको कुछ अच्छी चीज़ें दिखा सकूं और अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकूं ऐसी सब बाइकों के थ्रू। ठीक है, कनेक्ट हो, सब्सक्राइब करो, ठीक है, और हो सके तो अपने कुछ एक आध दोस्तों को और भाई व्लॉग शेयर करा करो। एंड फ्यूचर में और भी तगड़े तगड़े कांड करेंगे और भी तगड़ी तगड़ी बाइकें लाएंगे। लाइक डुकाटी में सोच रहा हूँ डुकाटी लाने की। ठीक है, तो सब्सक्राइब करते रहोगे तो भाई ज़रूर से हो जाएगा।